वंदे मातरम। शिव योगशाला में आपका स्वागत है। आज बात करेंगे खराटों की जो समस्या है उसको कैसे रोका जाए योग साधना के द्वारा। सबसे पहले आप आराम से बैठें और गहरा लंबा सांस लें। दस बार आप गहरा लंबा सांस लें। जिस प्रकार आप गहरा लंबा नासिका से सांस लेंगे तो वो बहुत आपको लाभ है। उसके बाद धीरे धीरे नासिका से सांस छोड़े, भस्त्रिका जिस प्रकार करते हैं इससे जो नासिका संबंधी जो समस्या होगी वो ठीक हो जाएगी। तो खराटे में आपको बहुत लाभ रहेगा। उससे बाद आपको लंबा गहरा सांस एक बार पुनः लेना है, गहरा लंबा सांस छोड़ना, सिंहासन करना है, दहाड़ लगानी शेर की तरह, पूरा जीवा को बाहर निकालिए और लंबा गहरा सांस भरते हुए ऐसे इस प्रकार 3 बार कम से कम इसका अभ्यास करना है। तो आप 2 बार 3 बार अभ्यास कर फिर गले का इसका मालिश करें। फिर धीरे धीरे इसका अभ्यास करेंगे तो गले कराहट वो भी ठीक हो जाएगी और आपकी खराटे वो भी ठीक हो जाएगी। उसके बाद आपको लंबा गहरा लंबा सांस लेना है, फिर पुनः गहरा लंबा सांस छोड़ना। हर अभ्यास के बाद आपको 2 बार 3 बार गहरा लंबा सांस लेना। जितनी बार आप नासिका से गहरा लंबा सांस लेंगे तो ये खराटे के लिए बहुत लाभदायक है। तीसरी बार अभ्यास, दूसरा अभ्यास आपको करना है सबसे और बढ़िया आनंद में उज्जाई प्राणायाम। एक अभ्यास से आपके थायराइड ठीक होगा, पाचन तंत्र ठीक होगा, लेकिन खराटे के लिए बहुत बढ़िया। करना कैसे है, पहले लंबा गहरा सांस भरना है, सांस को बाहर छोड़ना है, सांस को छोड़ देना। अगर आप बंद लगाते हैं तो दाहिनी नासिका को बंद करके फिर बाईं से छोड़ना है, मतलब बंद लगा के करते हैं। लंबा गहरा लंबा सांस भरा, सांस को बाहर छोड़ा, इसका भी अभ्यास आपको 3 से 5 बार करना। 3 बार कम से कम इसका ऊंचाई का अभ्यास करना है। एक बार पुनः करेंगे लंबा गहरा सांस, फिर धीरे धीरे कबूतर की तरह। ऐसा नहीं होता, आप हिचकी कैसे आते, कब होगा तो आपको खांसी आए तो कर लेना चाहिए। तीन बार अभ्यास करने के बाद आपको इसका अभ्यास करना है जिससे कि आपका खराटे और कफ के संबंधी समस्या वो भी ठीक हो जाएगी, गले की समस्या वो भी ठीक हो जाएगी, साथ में आपका थायराइड भी ठीक हो जाएगा। तीसरा अभ्यास आपका करना है महत्वपूर्ण, वो भ्रामरी। भ्रामरी नासिक भंवरी की तरह। हाथों को रब करना है, आंखों पे लगाना है, धीरे धीरे सांस लेना और गहरा लंबा सांस लेना।
इस प्रकार अभ्यास करने से आपकी खर्राटे ठीक हो जाएगी, आपकी थायराइड वो भी ठीक हो जाएगी। लेकिन आपके नियमित रूप से इसको करना है और सावधानी के साथ करना, किसी भी तरह से आपको सामर्थ्य के ज्यादा खिंचाव नहीं डालना है। जितना आराम से करेंगे उतना ज्यादा लाभ होगा। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत, ओम नमः।